शिया जामा मस्जिद कश्मीरी गेट के इमाम मोहम्मद अली मसिन तकवी की तरफ से जारी करदा एक नोट में कहा गया है कि फ़्रांस में चार्ली हब्दो के ज़रिए नबी साहब का कार्टून बनाना बेहद अफसोसनाक है इससे मुसलमानों के जज्बात को गहरी चोट पहुंची है और मुसलमानों ने इस पर अपने गमो ग़ुस्से का इजहार किया है जिसका उन्हें हक है लेकिन फ्रांसीसी सदर के इसे इजहार राय के आज़ादी और कार्टूनों की हिमायत से जोड़ने से सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो गई है आज़ादी इजहार की कुछ हदें होती हैं और उससे आगे बढ़ना महलक साबित हो सकता है ख़ासकर किसी बिरादरी के मजहबी जज्बात को मजरूह करना हर शख्स का अपना मजहब होता है लेकिन एक महजब मुआरे में रहने के लिए उसे दूसरे मजाहब का भी एहतराम करना पड़ता है फ्रांस के सदर को इस सिलसिले में हिंदुस्तान से सबक लेना चाहिए जहां तमाम मजाहब का एहतराम करने की सदियों पुरानी रवायत है फ्रांस के सदर की यह लालमी ही थी कि उन्होंने आज़ादी इजहार राय के नाम पर करोड़ों लोगों को फ्रांस के खिलाफ सड़कों पर निकलने का मौका फराहम किया आज फ्रांसीसी सामान के बायकाउट की बात की जा रही है फ्रांस के झंडे और उनके सदर के मुजस्मे जलाए जा रहे हैं जाहिर है कि कोई भी इन सब चीज़ों को गलत नहीं ठहरा सकता मुसलमानों को अपने गुस्से का इजहार करने का हक है लेकिन जिस तरह एक उस्ताद का कत्ल किया गया और चर्च में लोगों पर हमला किया गया वो अफसोसनाक है इसकी मजम्मत की जानी चाहिए क्योंकि यह दहशतगर्दी है जिसकी किसी भी तरह से हिमायत नहीं की जा सकती है ये ठीक है कि ऐसा करने वाले दो चार से ज़्यादा अफराद नहीं थे लेकिन इन लोगों ने तमाम मुसलमानों को घटे में डाल दिया है हम ऐसे वाक्य की मखालफत करते हैं क्योंकि इस्लाम में दहशतगर्दी के लिए कोई जगह नहीं है दहशतगर्दों को सख्त तरीन सज़ा मिलनी चाहिए